कोई घर से बाहर निकले, घर से बाहर निकलने के बाद मास्क का प्रयोग करें। आप देख रहे हैं पिछले एक सप्ताह में कोरोना के जो केसेज है, जो कोरोना की सेकेंड लहर है, उसमें दिन प्रतिदिन कोरोना के केसेस भी बढ़ रहे हैं और कोरोना से होने वाली डेथ भी बढ़ी है। और ये अपने राज्य में ही ओवरऑल स्टेट में दुनिया में सब जगह बढ़ रहा है। तो हमारा ये उद्देश्य है कि लोगों को उस मोड पे वापस लाया जाए, लोगों को जागरूक किया जाए कि सब चीज़ों के लिए मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग और सैनिटाइजर की कितनी महत्वता है। इसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए आज हमने सारे हमारे सर के SHO अधिकारियों के साथ में आज हम पूरे शहर में गली गली भ्रमण करेंगे, घूमेंगे और बैनर्स, होर्डिंग के द्वारा हम लोगों को वापस सेंसिटाइज करेंगे, जागरूक करेंगे, ताकि लोग जो मास्क है उसको अपने जीवन का अभिन्न हिस्सा बनाए। बिना मास्क कोई भी व्यक्ति घर से बाहर नहीं निकले और बार बार सैनिटाइजर का उपयोग करें और जहां तक हो सके अगर आवश्यक नहीं हो तो बाहर निकलने को टालें और बाहर की यात्रा को टालें। तो ये सब एक ऐसा प्रयास है, इसमें सरकार के अपने प्रयास है, प्रशासन के अपने प्रयास है, पुलिस के अपने पैनल एक्शन से हम इसमें चालान भी करते हैं। लेकिन लोगों को सेंसिटाइज किया जाए, उनको जागरूक किया जाए और उनको एक जन आंदोलन के रूप में इसको प्रेरित किया जाए तो उसके बेटर रिजल्ट पिछली बार भी है और अब आगे भी आएंगे। ये हमारा उद्देश्य है आज की इस रैली का और आज का हमारा जो पूरे शहर में हम लोगों को घूम घूम कर जागरूक करना। हाँ, वो तो है ही है उसकी जगह। और हमारे प्रयास है कि कोई भी दुकानदार है बिना मास्क लगाए हुए, कल जब आगे आज गाइडलाइंस आ जाएगी उसके अनुसार जो भी दुकान अगर खुलती है तो वो अपनी दुकान पे सोशल डिस्टेंसिंग की पालना कराए। और पिछली बार आपने देखा होगा दुकानों में, किराना की दुकानों में लोगों ने घेरे बना के एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के बीच में दूरी रखी थी। तो हम सब लोग चाहते हैं हम पुराने वाले मोड में आ जाए ताकि हमारा आवश्यक दिनचर्या जीवन के क्रियाकलाप भी चलते रहे और कोरोना से भी हम बचा रहे।